अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। आज हम बात करेंगे एक्टिफेट डीएम सिरप के हवाले से, उसके यूजेस और साइड इफ़ेक्ट तमाम चीज़ें इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। एक्टिफेट सीरम खुश्क खांसी, नज़ला ज़ुकाम, कंजक्शन और एलर्जी से होने वाली ख़ारिश को ख़त्म करने में हेल्प करता है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे चक्कर का आना, कमज़ोरी महसूस करना और मतली का होना। इसका इस्तेमाल बड़ों के लिए 2 चाय का चमचा दिन में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं और 2 साल से बड़े बच्चों के लिए आधा चाय का चमचा दिन में 2 बार। 2 साल से छोटे बच्चों को देने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। ज़्यादा तबीयत ख़राब, ज़्यादा खांसी और एलर्जी की सूरत में डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो डू लाइक और शेयर माय वीडियो। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।